परवर्ती खबरटे तो दिन पर क्राइम ब्रांच पाइला स्वास्थ्य मंत्री नव दास जीवन नहीं गोली। स्वास्थ्य मंत्री नव दास को गोली मारी हत्या करने घटना मिला। नव दास जीवन नहीं गोली हत्यार 5 दिन पर गोली पाई क्राइम ब्रांच टीम। परवर्ती खबरटे पॉपुलर इंस्टांट मैसेज ऐप व्हाट्सएप एक नुआ फीचर आने को जाऊँगी। मेटा द्वारा चलुवा ऐप आपण को कॉलिंग शॉर्टकट फीचर मिलने को जाऊँगी। फल व्हाट्सएप कॉल करवा आउ टिके शीघ्र और सहज हो पड़। ए संपर्क में व्हाट्सएप डाटा इन्फो पक्षर एक स्क्रीनशॉट शेयर कर। परवर्ती खबरटे 2007 मसीह महेंद्र सिंह धोनी नेतृत्व में भारतीय दल T20 विश्वकप जीति से ही विश्वकप फाइनल रे हीरो थिबा जोगिंदर शर्मा समस्ते मन रखुंटे। जोगिंदर शर्मा वर्तमान अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट रू अवसर नहीं। शुक्रवार 39 वर्षीय जोगिंदर शर्मा ट्विटर निजर अवसर घोषणा। गत बजेट तुलन में चलित बजेट अनुदान बढ़ी। राज्य सरकार जिते मागिले ताठ अधिक देते केंद्र सरकार। रेल बजेट रे सरकार मागिले 4800 कोटी। एने प्रेसमिट कर सूचना देते केंद्र रेल मंत्री अश्विन वैष्णव। चलित वर्ष 208 किलोमीटर रेलपथ निर्माण होगा सूचना देते। देशर सबुठारु बड़ डेयरी कंपनी अमूल पुणी ग्राहकों को देती बड़ झटका। बजेट घोषणा रे गोटे दिन पर अमूल कंपनी क्षीर दर वृद्धि करिछि। अमूल क्षीर दाम लिटर पिछा 3 टंका बढ़ी। कंपनी कहवा अनुसार चारा महंगा हो जाइछि, तेणु क्षीर दाम बढ़ा पड़ो। पूर्वर अमूल गोल्ड लिटर पिछा 63 टंकार मिलुवा बेले ताहा बढ़ी जाइछि, एबे 66 टंका हो जाइछि।